हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरे YouTube चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है कि आपको ये पसंद आएगी। मेरी आज की रेसिपी है अदरक की कैंडी। मैं आज अदरक की कैंडी बनाने जा रही हूँ, जो कि बच्चों के लिए भी लाभदायक रहेगी, क्योंकि आजकल सर्दियों का मौसम है तो सबको सर्दी जुकाम खांसी लगा रहता है। हम अब बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमें चाहिए अदरक, गुड़ और चीनी का बूरा। जितना हमने अदरक लिया है उससे हमें तिगुना गुड़ चाहिए। हम चौगुना भी कर सकते हैं, लेकिन कम नहीं होना चाहिए। अदरक में एक तीखापन होता है, उसे खत्म करने के लिए गुड़ ज्यादा ही होना चाहिए। अब हम इसे बनाना शुरू करेंगे। हम अदरक को चूल्हे पे भून लेंगे। हमें ये ज्यादा नहीं भूनना है कि ये सॉफ्ट हो जाए। हमें इस प्रकार से भूनना है कि इसका जो कच्चापन है वो खत्म हो जाए। हमारा अदरक सारा भून चुका है। अब हम इस अदरक को पानी में डालेंगे और अच्छे से साफ कर लेंगे। अब हम इसका सारा छिलका से उतार देंगे। हमने अपना सारा अदरक छील लिया है। अब हम इसका पेस्ट बनाएंगे। अब हम इसका पेस्ट बना लेते हैं। पेस्ट बनाने के लिए अगर थोड़े पानी की ज़रूरत होगी तो डाल देंगे। हम पहले इसको हमारा अदरक अच्छे से पेस्ट नहीं हो रहा है तो हम इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे। पेस्ट हमारा अच्छे से बन गया है। अब हम इसको एक कटोरी में निकाल लेंगे। हमारा पेस्ट बन गया है। अब हम एक पैन ले लेते हैं। उसमें आपने थोड़ा सा बटर या घी डालना हो तो डाल सकते हैं। अगर पैन नॉन स्टिकी है तो ये डालने की ज़रूरत नहीं होगी। मेरा आधा कटोरी अदरक का पेस्ट था और मैंने 1.5 कटोरी गुड़ की डाली।
अब हम इस गुड़ को अच्छे से मेल्ट होने देंगे, पर हमें इसे चलाते रहना है जब तक ये अच्छे से पक नहीं जाता। अब हमारा गुड़ बिल्कुल मेल्ट हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ी सी अजवाइन, जो कि हमारे पेट के पाचन के लिए अच्छी होती है, थोड़ा सा काला नमक, थोड़ी सी हल्दी। अगर आपके पास कच्ची हल्दी हो तो वो डाल दें, पेस्ट बना के उसका डाल दें, वो काफ़ी फ़ायदेमंद होगी। थोड़ा सा हम इसमें अमचूर का पाउडर डाल देंगे, जिससे हमारी कैंडी का टेस्ट अच्छा आएगा। अब हमको इसे अच्छी तरह मिला लेना है और इसको तब तक पकाते रहना है जब तक ये अच्छे से गाढ़ा नहीं हो जाता। जब ये खुद ही पैन को छोड़ने लगेगा, गुड़ जो है वो गुड़ और अदरक का पेस्ट पैन को छोड़ने लगेगा, तब हमें पता चल जाएगा कि ये पक गया है और इसका पेस्ट भी ये गाढ़ा हो जाएगा। अब देखो ये पैन को भी छोड़ने लग पड़ा है और जैसा हमें पेस्ट गाढ़ा चाहिए था वैसा बन चुका है। अब हम इसको ठंडा होने के लिए दूसरे बर्तन में निकाल देते हैं, क्योंकि इसमें ये जल्दी ठंडा नहीं होगा। और ये जब ठंडा हो जाएगा फिर हम इसकी कैंडी बना लेंगे, जैसी शेप हमें चाहिए वैसी इसकी बना लेंगे। फ्रेंड्स, अब हमारा ये पेस्ट ठंडा हो चुका है। अब हम इसकी कैंडी बना सकते हैं। इस प्रकार से सारी कैंडी जितनी बड़ी आपने बनानी है उस हिसाब से बना सकते हो। फिर इसको चीनी के पाउडर में डाल देना है, जिससे ये खाने में चिपकेगी नहीं। इस प्रकार से अदरक की कैंडी हमारी बनकर तैयार हो चुकी है। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करने नहीं भूलिएगा। मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। थैंक यू वेरी मच।